हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को जमाई आए तो वो अपना हाथ अपने मुंह पर रखे, क्योंकि शैतान मुंह में दाखिल हो जाता है। रवा अल मुस्लिम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब छींक मारते तो आप अपने हाथ या अपने कपड़े से अपना चेहरा ढांप लेते थे और उसके साथ वो अपनी आवाज़ पस्त करते थे। तिरमिज़ी और अबू दाऊद